और अब बड़े सवाल की बात करते हैं, जो ये है कि आखिर मासूमों की मौत का गुनहगार कौन है। क्योंकि कफ सिरप से मौत मामले से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दे, जहां मृतक बच्चों की अब संख्या जो है वो बढ़ सकती है, जानकारी सामने आ रही है। एनडीटीवी की टीम को कुछ और केस मिले हैं और अब तक कुल 12 बच्चों की मौत की पुष्टि हो चुकी है। सरकार ने अभी तक हालांकि 10 बच्चों की मौत की पुष्टि की है, लेकिन जो एनडीटीवी ने पड़ताल की है उसके मुताबिक कुल 12 बच्चों की मौत की खबर है। आशा कार्यकर्ता आपको बता दें कि जानकारी इकट्ठा कर रही हैं और ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है कि जो मृतक बच्चों का आंकड़ा है वो बढ़ सकता है। हमारे सहयोगी अनुराग द्वारी ने हमें ये जानकारी ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट करते हुए साझा की थी कि जो मृतकों का आंकड़ा है वो बढ़ सकता है और जो सरकारी आंकड़ा है 10 का, उसमें 2 की और पुष्टि हो सकती है। तो ये बड़ी जानकारी इस वक्त की हम आपको दे रहे हैं, जो इस पूरे मामले में निकलकर सामने आ रही है। जहां आपको बता दें कि मृतकों के आंकड़े जो है वो 10 से अब 12 होते हुए नजर आ रहे हैं। ये जानकारी इस वक्त सामने आई है। वहीं इसी से जुड़ी एक और बड़ी खबर आपको बता दें, जहां मुख्यमंत्री के निर्देश पर कफ सिरप पर अब पाबंदी लगा दी गई है। कफ सिरप से मौतों पर विश्वास सारंग जो है उनका बयान भी सामने आया है और मंत्री कह रहे हैं कि दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई होगी। सीएम के निर्देश पर कफ सिरप पर पाबंदी का जिक्र जो है वो यहां पर कहा गया है। कफ सिरप से मौतों पर विश्वास सारंग का बयान सामने आया है। जो सिरप के बारे में विपरीत प्रभाव की जानकारी मिली थी, माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश पर उसे तुरंत बैन कर दिया गया है और माननीय मुख्यमंत्री जी ने ये भी निर्देश दिए हैं कि जो भी दोषी हैं उन पर सख्त कार्रवाई भी की जाएगी। वहीं मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में आपको बता दें कि कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप से मौत का आरोप जो है वो सामने आया है और ऐसे में ये जो कंपनी है, जो तमिलनाडु में स्थित इसकी मेन फार्मास्यूटिकल कंपनी है, जिसे सर्सन फार्मा बनाती है, और इन सब के बीच अब इस रिपोर्ट के सामने आने के बाद से जो मध्य प्रदेश सरकार है वो भी अब एक्शन में नजर आ रही है और तमाम जो कफ सिरप है उन पर अभी पाबंदी लगा दी गई है। तो ये बड़ी जानकारी इस वक्त हम आपको साझा कर रहे हैं। दवा निर्धारित मानकों के तहत है ये कफ सिरप पर सरकार की तरफ से इससे पहले कहा जा रहा था, वहीं जनता की तरफ से कहा गया कि सिरप के बाद सोते ही रह गए बच्चे और उसके बाद लगातार एक के बाद एक कई बच्चों की छिंदवाड़ा से मौत की खबर सामने आई। और जो जानकारी है उसके मुताबिक जो आधिकारिक आंकड़ा है वो आंकड़ा 10 का है, लेकिन अब आने वाले दिनों में ये आंकड़ा जो है वो बढ़ सकता है। अब 12 की इसकी पुष्टि जो है वो हमारे से अनुराग द्वारी कर रहे थे जब उन्होंने तहकीकात की। इन सबके बीच मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में आपको बता दें कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप से मौत का आरोप है। कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप तमिलनाडु स्थित सर्सन फार्मा कंपनी बनाती है। मौत के बाद मध्य प्रदेश सरकार ने तमिलनाडु से जांच की मांग की और तमिलनाडु एफडीए की जांच में डीईजी की मात्रा तय सीमा से ज्यादा मिली है। तमिलनाडु एफडीए ने कफ सिरप को बच्चों के लिए हानिकारक बताया है। तमिलनाडु सरकार ने भी कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप पर अब बैन लगा दिया है। तो इन सब के बीच आइए जरा अब आपको यह भी बताते हैं कि मध्य प्रदेश में कोल्ड ड्रिंक सिरप पर जब पाबंदी लगा दी गई है तो इस मामले पर मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर दिनेश कुमार मौर्य से बात की हमारे संवाददाता आकाश ने। इसके बाद अब कोल्ड ड्रिंक पर बैन लगाया गया है। क्या निर्देश में कहा गया है, क्या क्या दिशा निर्देश जारी किए गए हैं? कोल्ड ड्रिंक जो तमिलनाडु की फर्म बनाती है वो कोल्ड ड्रिंक पे संपूर्ण प्रदेश में बैन है। जो भी उसका स्टॉक है जहां वो तुरंत सीज करने के इंस्ट्रक्शंस जारी कर दिए गए हैं और सब जगह इंस्पेक्शन करने के जहां जहां संभावना है कि उस पर्टिकुलर सिरप की सप्लाई हुई है तो हम ड्रग इंस्पेक्टर्स को इंस्ट्रक्ट कर दिया है कि हर प्रीमाइसेस की जांच करें और उसको सीज करें और सारे मध्य प्रदेश में ये ड्रग बैन कर दी गई है। क्या ये ड्रग पूरे प्रदेश भर में सप्लाई हुई है या फिर महाकौशल या छिंदवाड़ा या आसपास के जिलों में ही ज्यादा सप्लाई हुई है? अभी तक प्राप्त इंफॉर्मेशन है वो जबलपुर उसका रिटेलर है और लोकल सप्लाई छिंदवाड़ा में हुई है। अभी और कहीं की अभी हमें जानकारी नहीं आई। हमारे लोग सारा इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं अभी।
तो एहतियात के तौर पर अन्य जिलों में भी जांच पड़ताल की जा रही है? सब जगह निर्देश जारी हो गए हैं, सब जगह कार्यवाही चल रही है। सर, तमिलनाडु में जो जांच हुई है या आप लोगों ने जो जांच की है, इस जांच रिपोर्ट में सिरप में क्या ऐसा पाया गया है जो बच्चों के लिए हानिकारक हो सकता है? दोनों जगह सिरप में बेसिकली डाई एथिलीन ग्लाइकोल की जो क्वांटिटी है, जो उसमें प्रिस्क्राइब्ड लिमिट है, उससे ज़्यादा पाई गई है, इसलिए इसको बैन किया गया। नेक्स्ट्रो डीएस कफ सिरप है जिसको लेकर भी कई तरीके के सवाल उठ रहे हैं, अभी उसको लेकर क्या जांच चल रही है? क्या कोई रिपोर्ट आई है अभी? हम रिपोर्ट की ही प्रतीक्षा कर रहे हैं, जैसे रिपोर्ट आएगी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हम उस पर कार्रवाई करेंगे। अगर इसमें भी अमानक दवाइयां पाई जाती हैं तो? निश्चित तौर पे ये एक प्रोसीजर है कि सैंपलिंग करने के बाद हम टेस्टिंग करते हैं, तो टेस्ट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हम, चूंकि वो ड्रास्टिक एक्शन रहता है, तो हम जो भी रिपोर्ट आएगी उसके हिसाब से पूरी कार्रवाई। नेक्स्ट्रो डीएस की जांच सर क्या मध्य प्रदेश में हो रही है, बाहर भी हो रही है? नहीं, उसकी मैन्युफैक्चरिंग हिमाचल प्रदेश की है, तो वहाँ भी बातचीत चल रही है, वो करवा रहे हैं। इसकी रिपोर्ट जैसे आएगी हम तुरंत एक्शन लेंगे। आप लोगों ने भी सैंपल लिए इसके सर? हाँ, बिल्कुल लिए। वहीं इन सब के बीच कफ सिरप केस में मध्य प्रदेश से बड़ी खबर है। छिंदवाड़ा में 3 टीमें जो हैं अब इस पूरे मामले की जांच कर रही है। दिल्ली, चेन्नई, छिंदवाड़ा की टीम जो है वो जांच कर रही है। छिंदवाड़ा में आपको बता दें, कोल्ड ड्रिंक सिरप की बहुत डिमांड थी। 4 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए यह प्रतिबंधित थी सिरप। राज्य खाद्य एवं औषधि प्रशासन SFDA ने 13 सैंपल किए हैं कलेक्ट। कफ सिरप पीने से राज्य में अब तक 9 बच्चों की मौत की पुष्टि है, जो आंकड़ा बढ़ भी सकता है। अनुराग द्वारी हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए तमाम जानकारी साझा करने के लिए। अनुराग, अपने आप में ये दर्शा रहा है पूरा मामला कि आखिर जो सरकार है उसकी संवेदनशीलता कई मौकों पर कहां गायब नजर आती है। इतने सारे बच्चे जो हैं वो बीमार हुए। हमारी सहयोगी निहारिका से जब हम इससे पहले जुड़े थे, उन्होंने हमें बताया कि 17 तारीख से मामले सामने आ रहे थे, लेकिन इसके बावजूद जब तक NDTV ने और आपने इस खबर को प्रमुखता से नहीं दिखाया हमने, तब तक सरकार के कानों पर जू तक नहीं देंगी। देखिए चंदन, अगर इसको आपराधिक लापरवाही कहा जाए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि पहला मामला 24 अगस्त को आया है। मैं फिर से दोहरा दूं, पहला मामला 24 अगस्त को आया है। उसके बाद एक लगातार बच्चे परासिया ब्लॉक से छिंदवाड़ा जिला अस्पताल में गए हैं, वहां से उनको नागपुर रेफर किया गया है, और अभी भी वहां पर 6 बच्चे नागपुर के GMC अस्पताल में भर्ती हैं, जिसमें से 2 डायलिसिस पर हैं और 4 वेंटिलेटर पर हैं। तो आप समझ सकते हैं कि छोटे छोटे बच्चे जो वेंटिलेटर पर हैं उनकी तबियत क्या होगी। एक और इसमें अपडेट की 10वां बच्चा दिव्यांश था, और एक और बैतूल बगल के पड़ोसी जिले से खबर आई है, इसीलिए हमने वो 11-12 का आंकड़ा बताया था। लेकिन अभी चूंकि उनके परिजनों से बात नहीं हो पाई है, आधिकारिक तो आंकड़ा जैसा आपने कहा कि 9 का ही है, लेकिन अभी हमने और आपने मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर को सुना। आप सोचिए कि जैसा मैं बता रहा हूं कि 24 तारीख से और अभी भी जो बद्दी में हिमाचल प्रदेश की बात कर रहे हैं नेक्स्ट्रो डीएस की, क्योंकि भोपाल और इसके आसपास तमाम स्टॉकिस्टों से मैंने पूछा, उनके पास डेक्स्ट्रो डीएस नाम की एक दवा उपलब्ध है, नेक्स्ट्रो डीएस नाम की कोई दवा उनके पास उपलब्ध नहीं है। ये कौन दवा थी, कैसे इसकी जांच हुई? और अगर वो जबलपुर की बात कह रहे हैं कि वहां पर एक स्टॉकिस्ट है, तो जबलपुर महाकौशल का केंद्र है, वहां से जितने भी आदिवासी पड़ोसी बहुल जिले हैं, आदिवासी बहुल जिले, चाहे मंडला हो, चाहे बालाघाट हो, चाहे फिर छिंदवाड़ा हो, ऐसे तमाम जगहों पर वहां से स्टॉकिस्ट दवाओं की सप्लाई करते हैं। कौन सी नींद में है जो अभी तक इन्होंने पता ही नहीं किया कि कहां कहां ये गई है? क्योंकि देखिए, ये कोई डिमांड ज्यादा है, ये कोई कोल्ड ड्रिंक नहीं है कि बहुत पसंद किया जा रहा है, इसीलिए कोई ना कोई डॉक्टर, और ये जो डॉक्टर सोनी है वो सरकारी अस्पताल के डॉक्टर हैं, लेकिन निजी प्रैक्टिस भी करते हैं, और अपने निजी क्लिनिक के पर्चे पर ही इन्होंने कोल्ड ड्रिंक को प्रिस्क्राइब किया था, नेक्स्ट्रो डीएस को प्रिस्क्राइब किया था। लेकिन जहां तक दवाओं के मानक की जांच की बात है, वो डॉक्टर नहीं करते, वो जाहिर तौर पर ऐसी तमाम ड्रग कंट्रोलर एजेंसियां ही करती हैं, जिनकी घनघोर लापरवाही इस पूरे मामले में सामने आई है। और सबसे बड़ी मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री की, जिन्होंने पहले दिन ही कफ सिरप को क्लीन चिट दे दी थी। बिल्कुल, इसमें तमाम जानकारियां जो है वो लगातार रह रहकर सामने आ रही है। अनुराग, आप नजर बनाए रखिएगा, और भी तमाम अपडेट्स के लिए जो है वो आपका रुख करेंगे। और इन सब के बीच अब अगली खबर का रुख करते हैं। छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत पर NDTV की टीम ने एक पीड़ित परिवार से बात की। हमारी सहयोगी निहारिका की ये रिपोर्ट आपको जरूर देखनी चाहिए। सबसे पहला केस ही दिव्यांश का आया था, उसके बाद इस तरह के केस सामने आने लगे थे। हाँ जी मैम। कैसे पता आपको? ये हमने ये न्यूज में देखे, बच्चों का नाम आ रहा था, ये किडनी इन्फेक्शन से उनकी मौत हो रही थी, उनके नाम आ रहे थे, तो हमने देखा कि हमारा बच्चा सबसे पहले ख़त्म हुआ है 2 तारीख को, तो उसका नाम नहीं आया था जी। इसके बाद हम सरकारी अस्पताल गए, यहाँ पे आई थी आशा कार्यकर्ता, उन्होंने पंचनामा बनाए, लिख के ले गए,
लेकिन ऊपर की कार्रवाई कुछ नहीं हुई। आपके घर पर जब पहुंचे थे तो आपसे क्या क्या जानकारी जुटाई गई? यही कि आपके साथ क्या हुआ था, कितने, ये पूरा फाइल देख के उनने पंचनामा बनाए, पूरी PDF बना के भी ले गए मैम उनने, लेकिन हमारा बच्चे का नाम ही नहीं आया लिस्ट में। जी कि जो मेरी जानकारी में कि 24 अगस्त से मामले, लेकिन आपका आप जो मामला आज खुलासा जो हो रहा है कि उसके पहले से भी मामला है, तो आपकी अब हमारे माध्यम से सरकार से क्या अपील है, लोगों से क्या अपील है, क्या आपकी मांग है अब सरकार से कि आपके बच्चे को क्या न्याय दिया जाए? क्या न्याय दिया जाए? हमारा एक ही बेटा था, एक लौता था, हमारे आगे पीछे तक कुछ भी नहीं है। हम क्या करें? हमको इंसाफ चाहिए, बस यही सरकार से यही विनती है हमारी। मैम आप क्या कहेंगे? एक माँ कभी अपने बेटे को बेटी को इस तरह से नहीं देख सकती, लेकिन जब स्थितियां इस तरह की होती गई, डॉक्टर ने जो दवाई दी उसके बाद उसकी हालत और बिगड़ी। मैं तो उस हालत में नहीं थी कि मैं डॉक्टर से बात कर सकूं। डॉक्टर ने खुद कह दिया कि उसकी माँ बाप इस हालत में नहीं है कि वो बात कर सके, और 1 महीना से थोड़ा अब आया मुझ पे सुधार कि मैं बात कर सकी हूँ और यहाँ बैठ सकी हूँ अभी। जी बिल्कुल, देखिए आपको हम जो दिखा रहे हैं ये लगातार उसका इलाज जारी था दिव्यांश का। जैसे कि मैंने बताया 17 अगस्त को सबसे पहले उसको दिखाया गया था डॉक्टर प्रवीण सोनी को, उसके बाद उसकी हालत नहीं सुधरी, कोल्ड्रिफ्ट सिरप देने के बाद उसकी हालत और बिगड़ी, और उसके बाद जब उसका यहाँ पर क्रिएटिनिन लेवल चेक किया गया तो वही 4.81 लेवल आया, 4.81 लेवल, जबकि उसका लेवल होना चाहिए था 0.6 से 1.17 तक, लेकिन उसका लेवल पहुंच चुका था 4.18।